हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंग्लिश वाला और आज हम इस वीडियो में आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे Lenovo K8 Plus की। चलिए शुरू करते हैं। Lenovo का K8 Plus और आज हम अपने ऑफिस में शूट नहीं कर रहे हैं, ये एक आउटडोर सेटअप है। और तो आइए आज हम इसको खोलते हैं। आपको थोड़ी लाइटिंग आज डिफरेंट दिख रही होगी, तो अगर मैं आशा करता हूँ कि वीडियो थोड़ा विजुअल क्वालिटी में साफ बनेगा। ये है Lenovo का K8 Plus जो K8 Note के बाद इंडिया में लॉन्च हुआ है। और इस फ़ोन में कुछ डिफरेंसेस हैं K8 Note के कंपैरिजन में, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा। बात अगर हम K8 Note की करें तो डिफरेंसेस कम है, सिमिलैरिटीज ज़्यादा हैं, क्योंकि ये सेम फैमिली के फ़ोन्स हैं। ये है K8 Plus, वो है K8 Note, काफ़ी सिमिलर हैं। इस फ़ोन को मैं 2 मिनट के लिए यहाँ रख देता हूँ और देखते हैं कि इस बॉक्स में और क्या क्या मिलता है, और फिर हम वापस फ़ोन पर आते हैं। ये है आपका K8 Note का K8 Plus का बॉक्स। यहाँ पे है एक सिम इजेक्टर टूल। ये एक मेटल यूनिबॉडी फ़ोन है, तो इसका बैक नहीं ओपन होता है, तो इसलिए सिम इजेक्टर टूल दिया गया है सिम ट्रे के लिए। यहाँ पे है कुछ डॉक्यूमेंटेशंस और इसके साथ में दिया गया है एक वॉल चार्जर। इसकी रेटिंग है 5.2 वोल्ट 2 एम्पियर, तो ये लगभग 10 वॉट का चार्जर है। फास्ट चार्जर है बट क्विक चार्ज नहीं है, नॉर्मल फास्ट चार्जर है। आगे चलते हैं। इसमें है एक स्टैंडर्ड डेटा केबल, USB टू माइक्रो USB केबल। वापस आते हैं फ़ोन पर, और इस फ़ोन का जो सबसे पहला डिफरेंस है Lenovo K8 Note के कंपैरिजन में, K8 Plus जो है वो थोड़े से छोटे डिस्प्ले के साथ आता है। 5.2 इंच का डिस्प्ले है जो आगे की तरफ दिया गया है। इसी के नीचे 3 टच कैपेसिटिव बटन्स हैं और ऊपर की तरफ ये फ्रंट फ्लैश है और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा दिया गया है। स्टैंडर्ड ईयरपीस और कुछ सेंसर्स भी हैं। राइट हैंड साइड पे आपको मिलेगा पावर और वेकअप की, और उसके ऊपर की तरफ वॉल्यूम रॉकर। फ़ोन के ऊपर देखें तो 3.5 mm का ऑडियो पोर्ट है, और लेफ्ट साइड पर है आपकी सिम कार्ड ट्रे, और उसी के साथ में दी गई है एक म्यूज़िक की। म्यूज़िक की जो है वो एक डेडिकेटेड की है जिसको आप रीप्रोग्राम भी कर सकते हैं। अगर आप रीप्रोग्राम नहीं करते हैं तो ये बाय डिफ़ॉल्ट म्यूज़िक प्ले और पॉज करने के काम आती है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। हमने K8 Note में भी देखा था। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसका जो आप सिम कार्ड ट्रे देख रहे हैं, ये हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे नहीं है। यहाँ पे आप 2 नैनो सिम और एक माइक्रो SD कार्ड एक ही समय पे यूज़ कर सकते हैं। आपको चूज़ नहीं करना होगा कि आप मेमोरी एक्सपैंड करना चाहते हैं या फिर आप सेकेंड सिम यूज़ करना चाहते हैं। इसमें 32 GB की इंटरनल मेमोरी मिलती है, और चाहें तो आप उसे एक्सपैंड करके माइक्रो SD के थ्रू मेमोरी बढ़ा सकते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है। आइए देखते हैं इस फ़ोन में। और नीचे की तरफ दिया गया है एक चार्जिंग पोर्ट, एक स्पीकर ग्रिल और एक माइक्रोफोन। और यहाँ पर पीछे की तरफ है ड्यूअल कैमरा सेटअप, बिल्कुल Lenovo K8 Note की तरह ही। और यहाँ पर है एक 13 मेगापिक्सल और एक 5 मेगापिक्सल का कैमरा ड्यूअल LED फ्लैश के साथ। यहाँ पे सेकेंडरी माइक होल नॉइस कैंसिलेशन के लिए भी दिया गया है, और यहाँ पर है एक फिंगरप्रिंट स्कैनर। इसका परफॉर्मेंस भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ है Lenovo की ब्रांडिंग और कुछ कंप्लायंस इन्फॉर्मेशन। और ये है इसका हार्डवेयर ओवरव्यू। फ़ोन दिखने में काफ़ी अच्छा है, इन हैंड फील भी अच्छा है इसका। डिज़ाइन के मामले में ये फ़ोन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बहुत स्टर्डी फील होता है, थोड़ा सा थिक है क्योंकि इसमें 4000 mAh की बैटरी है और ये सिर्फ 5.2 इंच का फ़ोन है। हाथ से हैंडल करने में भी काफ़ी इजी लग रहा है। इसका डिस्प्ले मुझे अच्छा लगा। इसके डिस्प्ले पे जो प्रोटेक्शन है वो गोरिल्ला ग्लास 3 की है, जो कि इस प्राइस रेंज में एक अच्छी चीज़ है। सबसे पहली चीज़ जो हम इसकी टेस्ट करने वाले हैं वो इसका कैमरा, और फिर बात करेंगे इसकी स्पेसिफिकेशंस और बाकी चीज़ों के बारे में। यहाँ पे कैमरा की जो सबसे खास बात है वो है इसकी ड्यूअल कैमरा फीचर, जो इसमें ब्लर इफेक्ट देते हैं। तो आइए हम एक शॉट ऐसा ट्राई करते हैं जिसमें हम बैकग्राउंड को ब्लर करने की कोशिश करेंगे। उसके लिए आपको यहाँ पे टैप करना होगा। डेप्थ एनेबल्ड करके एक फीचर है जो कि सॉफ्टवेयर इंटरफेस में कैमरा के यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे है नॉर्मल, और इसी पे टैप करेंगे तो आ जाएगा डेप्थ एनेबल्ड। तो मैं इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा दूर रखता हूँ और हम यहाँ टच करते हैं। हमें बैक ड्रॉप में भी कुछ चाहिए ताकि हम इस डेप्थ इफेक्ट का जो है कमाल देख सकें कि कैसे चलता है। तो ये डेप्थ एनेबल्ड शॉट है। तो सबसे पहले इसको देखते हैं और फिर मैं आपको कुछ और शॉट्स दिखाऊंगा। तो आइए गैलरी में चलते हैं। तो ये है एक डेप्थ एनेबल्ड शॉट। इसमें आप देख रहे हैं कि पीछे की तरफ जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे से ब्लर्ड आउट हैं, और जो फ्रंट ऑब्जेक्ट है वो काफ़ी अच्छे फोकस में है।
ये जो है ड्यूअल कैमरा के डेप्थ सेंसिंग का कमाल है। इसको हम अभी और अच्छे से टेस्ट करेंगे, ये सिर्फ हमारे फर्स्ट इंप्रेशन हैं, अभी ये रिव्यू नहीं है, तो आप इसको रिव्यू मत समझिए। और इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा अगर मैं आपको दिखाऊं, तो ये है 8 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग कैमरा सेल्फी, जो कि काफ़ी क्लियर लग रही है, डिटेलिंग बहुत अच्छी है इसमें। बट अभी इट इज़ टू सून टू कमेंट अबाउट इट, तो मैं अभी कैमरा के बारे में ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा। बस यही कहूँगा कि इसमें केपेबल कैमरास दिए गए हैं, वो कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं वो मैं आपको टेस्ट करके एक अलग वीडियो में दिखाऊंगा। साथ ही इसमें दिया गया है एक ऑक्टा कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर, 3 या 4 GB रैम के बीच में आप चूज़ कर सकते हैं। 2 वेरिएंट्स मिलेंगे आपको अलग अलग प्राइस पॉइंट्स पे, और साथ ही में एक अच्छा डिस्प्ले है, 5.2 इंच का फुल हाई डेफिनेशन डिस्प्ले है। कैमरास अच्छे दिए गए हैं, सॉफ्टवेयर इंटरफेस काफ़ी स्मूथ लग रहा है, और इसमें आपको एंड्रॉयड का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका वर्जन भी फटाफट दिखा देते हैं। ये है 7.1.1 नोगट। तो ये है आपका Lenovo K8 Plus। K8 Note से कम कीमत में आता है, उसके आसपास के फीचर्स देता है। और इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं फटाफट से आपको इसका फिंगरप्रिंट सेंसर का परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी फास्ट है, कंपेरेबल है ये Redmi Note 4 Mi A1 के, और Lenovo K8 Note का भी लगभग ऐसा ही है। फ़ोन का बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है, फील अच्छा है। अच्छी चीज़ ये है कि इसमें डेडिकेटेड स्लॉट्स दिए गए हैं मेमोरी एक्सपेंशन के लिए। म्यूज़िक की इसका एक अच्छा फीचर है, और साथ ही में ड्यूअल कैमरा सेटअप है पीछे की तरफ, जो कि आपको डेप्थ इफेक्ट देता है। तो फर्स्ट इंप्रेशन मेरे पॉजिटिव हैं। अगर आप एक फ़ोन खरीदना चाह रहे हैं 10 से 15 हज़ार की कीमत में, ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो, अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया हो, तो नीचे हमें कमेंट्स करके बताएं, थम्स अप बटन ज़रूर दबाएं। और हमारे हिंदी वीडियोस में हम आपको और क्या कवरेज दें, आप हमें प्लीज़ बताइए नीचे कमेंट्स करके। और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपका दोस्त इंग्लिश वाला आपसे विदा लेता हूँ। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।